नमस्कार, सुप्रभात, राम राम, जय श्री राम। इस समय हम कांकेर के घने जंगलों के मध्य छत्तीसगढ़ में मैं यहाँ पर उपलब्ध हूँ आप सभी के साथ। और जहाँ पर मैं बैठा हूँ मेरे पीछे आप एक बड़ा ही सुंदर और तालाब देख रहे हैं। ये कोई आम तालाब नहीं है। आम तालाब इसलिए नहीं है क्योंकि ये हमारे प्लेन स्थल से लगभग 3 किलोमीटर ऊपर पहाड़ियों के गोद में बसा हुआ है। और इसमें सबसे अद्भुत बात यह है कि आज तक हरदम इसमें पानी रहता है, कभी सूखा नहीं। आप कल्पना करिए, पहाड़ों के बीच में पता नहीं कहाँ से पानी आता है। ऐसे बहुत सारे मनोरम दृश्य आपको छत्तीसगढ़ में देखने को मिलेंगे। तो आप सभी से आग्रह है कि ऐसे जगहों पर आएं और जो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं और अपने साथियों को वीडियो दिखाएं। धन्यवाद।